فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يرى ومن يعمل مثقال ذرة شرا يرى. صدق الله العظيم وبلغنا رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. اللہ رب العزت نے ہمیں زندگی گزارنے کا جو دستور اور قانون عطا فرمایا ہے اسے ہم دین اسلام کہتے ہیں. دین اسلام انتہائی آسان دین ہے. عام طور پہ لوگوں کے دل و دماغ میں یہ بات پائی جاتی ہے کہ دین پہ عمل کرنا بہت مشکل ہے. اس زمانے میں تو دین پہ عمل ہو ہی نہیں سکتا. دین پہ عمل کرنا ہمارے بس کا روگ نہیں ہے. عام لوگ یہ بات کرتے ہیں، حالانکہ اللہ تعالیٰ نے قرآن پاک میں بہت واضح طور پہ فرمایا ہے کہ یہ دین آسان ہے. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں ما جعل اللہ علیکم فی الدین من حرج، اللہ نے تم پر دین میں کوئی تنگی نہیں رکھی ہے. یرید اللہ بکم الیسر ولا یرید بکم العسر، اللہ تعالیٰ تمہارے لیے آسانی چاہتا ہے، تنگی نہیں چاہتا. حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا الدین یسر، دین آسان ہے. دین پہ عمل کرنا کوئی دشوار نہیں ہے. اب میں آپ کو بتاؤں کہ یہ دین کیسے آسان ہے. تو پہلی بات تو یہ سمجھ لیں کہ ہمارے اس دین میں کچھ اعمال ایسے ہیں جن کا کرنا بہت آسان اور ان پہ ملنے والا اجر ہمارے تصور سے بھی زیادہ ہے. ایک لفظ ہے سبحان اللہ. سبحان اللہ پڑھنے پہ کوئی ایک سیکنڈ بھی نہیں لگتا. کوئی بندہ پڑھتا ہے تو صحت پر منفی اثر نہیں پڑتا. دنیا کے کام کاج میں بھی کوئی خلل واقعہ نہیں ہوتا. بندہ چلتے پھرتے، اٹھتے بیٹھتے آسانی سے پڑھ سکتا ہے، کوئی دشواری نہیں ہے. حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا سبحان اللہ نصف المیزان، جو بندہ ایک مرتبہ سبحان اللہ پڑھ لیتا ہے تو میزان کا ترازو اجر سے آدھا بھر جاتا ہے. والحمدللہ تملأ المیزان، اور جو بندہ ایک مرتبہ الحمدللہ پڑھ لیتا ہے تو میزان کا ترازو پورا اجر سے بھر جاتا ہے. اور یہ میزان کا ترازو کتنا بڑا ہے؟ حضرت داؤد علیہ السلام نے اللہ سے دعا مانگی کہ اللہ مجھے میزان کا ترازو دکھا دیجئے. فأراه كل كفة كما بين المشرق والمغرب، اللہ تعالیٰ نے میزان کے ترازو کا ایک ایک پلڑا اتنا بڑا دکھایا جیسا کہ مشرق سے لے کے مغرب تک کا فاصلہ ہوتا ہے. اتنا بڑا میزان، اتنا بڑا ترازو. فلما رآہ غشی علیہ، جب داود علیہ السلام نے دیکھا وہ تو بے ہوش ہو گئے. فلما افاقا، جب ان کو افاقہ ہو گیا، قال، عرض کیا الہی من ذا الذی یقدر ان یملأ کفتہ حسناتن، اللہ کون ایسا بندہ ہے
जो इतने बड़े पलड़े को नेक आमाल से भर सके। अल्लाह रब्बुल इज्जत ने फरमाया, या दाऊद, ऐ मेरे महबूब दाऊद अलैहि सलाम, इन्नी इज़ा रज़ीतु अन अब्दिन, मैं जब किसी बंदे से राजी हो जाता हूँ, मलअतहु बितमरतिन वाहिदा, इतने बड़े पलड़े को एक खजूर के साथ भर देता हूँ। इतना बड़ा पलड़ा एक खजूर के साथ अल्लाह ताला भर देता है। जी हाँ, मैं कई मर्तबा दोस्तों से कहा करता हूँ कि ये जो हमें उलमा कहते हैं कि नेक अमल का अजर 10 गुना मिलता है, कभी कहते हैं 70 गुना मिलता है, कभी कहते हैं 700 गुना मिलता है। सच्ची बात यह है कि ये सारे आदाद व शुमार सिर्फ हमें समझाने के लिए हैं, वरना अल्लाह ताला जब देने पे आता है, बंदों के आदाद व शुमार ख़त्म हो जाते हैं, अल्लाह की देन ख़त्म नहीं होती। ये करोड़ किया, अरब किया, खरब किया, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की आता के सामने खरब हा खरब भी कोई हैसियत नहीं रखते। अल्लाह ताला की देन, अल्लाह की आता इससे भी ज्यादा और उससे भी ज्यादा और उससे भी ज्यादा। तो एक मर्तबा सुबहान अल्लाह पढ़ने पे मीजान का तराजू आधा भर जाता है, एक मर्तबा अल्हम्दुलिल्लाह पढ़ने पे मीजान का तराजू पूरा भर जाता है। हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम का तख्त हवा में उड़ रहा था, एक देहाती बंदा खेत में काम कर रहा था, तो तख्त हवा में उड़ता हुआ नजर आया तो बे इख्तियार जबान से सुबहान अल्लाह निकला। अल्लाह ताला ने ये अल्फाज हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम के कान में पहुंचा दिए। हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने तख्त को हुक्म दिया कि उतर जा। तख्त जमीन पे उतरा। हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने उस देहाती से मुलाकात की, पूछा कि ये सुबहान अल्लाह आपने कहा था? अल्लाह के नबी, आपकी अजमत को देखा, आपकी जलालत शान को देखा, आपके बुलंद मर्तबे को देखा, बे इख्तियार जबान से सुभान अल्लाह निकला। हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने फरमाया, आपको मेरी सल्तनत की अजमत का एहसास तो हो गया, लेकिन आपने जो एक मर्तबा सुभान अल्लाह कहा है, उसकी अजमत का एहसास नहीं हुआ। कसम है उस परवरदिगार की जिसने मुझे ये सल्तनत अता फरमाई है कि आपका एक मर्तबा सुबहानअल्लाह कहना मेरी पूरी सल्तनत पर फजीलत रखता है। मेरी सल्तनत खत्म हो जाएगी, लेकिन आपका ये एक बार सुबहानअल्लाह कहना बाकी रहेगा, कियामत के दिन आपकी निजात का जरिया बनेगा। अमल मुख्तसर और सवाब बहुत ज़्यादा। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा किराम को फरमाया, तुम में से कोई बंदा रात को 10 पारे तिलावत किए बगैर न सोए, तुम में से कोई बंदा रात को 10 पारे तिलावत किए बगैर न सोए। सहाबा ने अर्ज़ किया कि अल्लाह के नबी, 1 रात 2 रातें 3 रातें तो ऐसा किया जा सकता है, लेकिन उम्र भर का मामूल बनाना तो बहुत दुश्वार है। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल्लाह के बंदो, तुम्हें सूरत इखलास याद नहीं है? अर्ज़ किया, अल्लाह के नबी, हमें याद है। फरमाया, एक मर्तबा सूरत इखलास पढ़ना 10 पारे तिलावत के बराबर समझा जाता है। कुल हुवल्लाहु अहद, अल्लाहु समद, लम यलिद वलम यूलद वलम यकुल लहू कुफुवन अहद। कितना मुख्तसर अमल, लेकिन उस पे मिलने वाला सवाब 10 पारे तिलावत के बराबर। अब मैं आपको बताऊं कि हम पढ़ते हैं अलिफ लाम मीम, उस पर मिलती हैं 30 नेकियां। हम अगर लंबी आयत पढ़ेंगे तो नेकियां और ज्यादा हो जाएंगी, अगर हम पूरा पारा पढ़ेंगे तो हम नेकियों को शुमार नहीं कर सकते, अगर 10 पारे पढ़ लें तो फिर तो हम नेकियों का तसव्वुर नहीं कर सकते, इतनी नेकियां मिल जाएंगी। और एक बार सूरत इखलास पढ़ने पे हमें ये 10 पारे सवाब
तिलावत का सवाब मिल सकता है, इसमें कोई ममानहत नहीं है। तो मेरे भाइयों, हमें चाहिए कि हम जिंदगी का लम्हा लम्हा इन अमाल के करने में और आखिरत के लिए जखीरा बनाने में सर्फ किया करें। मैं आपको अगली बात बताऊं वजाहत के साथ कि ये जो सुबहानल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह, ला इलाहा इल्लल्लाह जैसे कलिमात हैं, ये तो हम चलते फिरते पढ़ सकते हैं, काम काज के दौरान भी पढ़ सकते हैं, वजू है तो फिर भी पढ़ सकते हैं, बेवजू हैं तो फिर भी पढ़ सकते हैं। और ये जो सूरत इखलास है या कुरान पाक की कोई भी सूरत हो, ये हम कुरान को हाथ लगाएं तो फिर तो बावजू होना जरूरी है। और अगर हम जबानी पढ़ते हैं तो बगैर वजू की भी पढ़ सकते हैं। हाँ, अगर बंदे को गुसल की जरूरत है, गुसल बंदे पर लाजिम है, तो फिर हम ये कुरानी सूरतें जबानी नहीं पढ़ सकते। अगर गुसल लाजिम नहीं है, सिर्फ ये है कि वजू नहीं है, तो फिर चलते फिरते पढ़ सकते हैं, काम काज के दौरान भी पढ़ सकते हैं। इसी तरीके से घरों में खवातीन घर का काम काज करते हुए ये कुरान पाक की सूरत ही भी पढ़ सकती हैं, सुबहानल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह, ला इलाहा इल्लल्लाह भी पढ़ सकती हैं। हाँ, जब उजर के अय्याम होते हैं उनमें कुरान की तिलावत तो नहीं कर सकती, न जबानी कर सकती हैं, न कुरान खोल के कर सकती हैं। और इसके अलावा अगर वो उन अय्याम में सुबहानल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह, ला इलाहा इल्लल्लाह, दुरूद शरीफ ये अज़कार पढ़ती हैं तो कोई ममानअत नहीं है, उन अय्याम में भी ये अज़कार पढ़े जा सकते हैं। और वही लोग समझदार होते हैं जो जिंदगी के लम्हात की कद्र कीमत को पहचानते हैं। मेरे